ऐसा क्या है आपके नॉर्थ ईस्ट के कल्चर में दैट ऑल द पीपल फ्रॉम देयर आर सो काइंड, सो स्वीट, सो फुल ऑफ जॉय? कोई थोड़ा पहाड़ों में रहता है, फ्रेश फील करता है, लाइक ना केओस से दूर। ये कुर्बान मेरा तेरा सजदा अब काम मेरा, तू ही अंजाम मेरा है ओ पिया।